ये हो गया लेमन ग्रास। कुछ जगहों पर उसको ओरिजिनल लैंग्वेज में कुश का पौधा बोलते हैं। ये अपने आप एक पौधा से ढेर सारा ऐसे ऐसे निकल जाएगा, भर जाएगा पूरा गमला। और इसको आसानी से उखाड़ के आप लगा भी सकते हैं। एक पौधा उखाड़ के लगाइए, आसानी से लग जाएगा। देखिए यहाँ भी लगाए हुए हैं, इसमें भी लग गया, इसमें भी लग गया, इसमें भी लग गया, है ना। इसमें भी देखिए फेंका हुआ यहाँ पे लग गया, तो आसानी से लग जाता है। एक पौधा से ढेर पौधा हो जाता है। इसको आराम से इसको ऐसे पत्ता इसका तोड़िए, इस तरह से, और इसका काढ़ा बनाइए। हम दिखाते हैं आपको आज इसका काढ़ा बना के। ये तो पत्ता सब खत्म हो गया इसलिए छोटा छोटा तोड़ रहे हैं। बड़ा वाला थोड़ा और बड़ा हुआ अभी, इसलिए छोड़ दिए हैं। ये फायदा सर्दी खांसी में बहुत, छींक भी आता है ना, बहुत फायदा करेगा। सुबह में छींक आता है, रात में काढ़ा पी के सो जाइए, नींद भी अच्छा आएगा। ढेर सारी चीज़ों में फायदा करता है। मूड फ्रेश रखने का काम भी करता है। तो इस तरह से 4-5 पत्ता लीजिए। एसिडिटी है तो नहीं पीजिए, बहुत ज़्यादा एसिडिटी है तो एसिडिटी बढ़ा देगा, नहीं तो हम आपको दिखाते हैं। इतना ले लिए कुश का। ये हो गया तुलसी का। ये तुलसी लेंगे नहीं, ये वाले से लेंगे। इसका कुछ पत्ता ले लिए तुलसी का, है ना। काढ़ा बना लीजिए इसका। तुलसी का पत्ता तोड़ने के चक्कर में मेरा एक पत्ता इसका भी गिर गया, लेमन ग्रास वाला। पर कोई बात नहीं, इतना हो गया तुलसी का। अब हम काढ़ा बना के दिखा। ये हो गया पत्ता। सबको धो लीजिए अच्छे से, ताकि बाहर रहता है धूल वूल रहता है ना, इसमें अच्छे से धो के इसको चढ़ाइए। कटोरा में 1 गिलास पानी डालिए। कटोरा भी थोड़ा धो लेते हैं, दाल काम करती है तो अच्छे से नहीं करते ना जैसे तैसे, इसलिए थोड़ा धो लेते हैं। 1 गिलास पानी लीजिए फिल्टर से, इसमें डालिए, इसमें पत्तियों को डालिए, थोड़ा सा अदरक डालते हैं, दिखाते हैं। ये हो गया अदरक का छोटा 2 टुकड़ा ले लिए। इसको चूर देंगे हम। चूरने का कला भी आपको हम बताते हैं आज। ये हो गया छीलना। इसका पीछे वाला भाग से सिर्फ दबाइए अदरक को, अपने चूर हो जाएगा। इससे होगा क्या, अदरक का पूरा रस इसी में रह जाएगा। ठीक है, चूर हो गया ना चौड़ा। इसी तरह से इसको भी चूर करिए, जिससे थोड़ा ऊपर रस इसी में रह जाएगा। और सीखने से रस का एसिडिटी भी नहीं बनेगा और बर्बाद भी नहीं होगा। बाहर चूरेंगे तो पूरा रस इसके बाहर ही निकल जाएगा। कुछ ना रिसीव रखिए, इस पर दबाइए। तो गिलास डक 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 कर रहा है, कटोरा कर रहा है। हो गया। इसमें दालचीनी आप डाल सकते हैं, लौंग डाल सकते हैं। ज़्यादा खराब बना कर दिया, गैस ऑन। 10 मिनट में इसको ढक देते, इसमें लगा देते हैं ढक्कन। स्टील वाला नहीं लिए, स्टील चढ़ाने से लंबा हो जाता बर्तन। टेढ़ा कोबरा एल्युमिनियम से 5 मिनट इसको तेज रखेंगे, उसके बाद कम कर देंगे। 10 मिनट बाद छान लेंगे। इसमें दालचीनी दे सकते हैं आप। दालचीनी देने से होगा कड़ा, पेट लहरेगा, एसिडिटी अगर है तो। लौंग दे सकते हैं, लौंग पेट लहराएगा, आपको एसिड बनाएगा। तो हम ऐसे ही बनाते हैं, एकदम नेचुरल। फिर दिखाते हैं आपको।
देखते हैं, थोड़ा 5 मिनट लगभग हो गया, इसमें उबाल आ गया कम, बस ये पानी सूखेगा। मीडियम लो कर देते हैं, हल्का हल्का ये सिर्फ जलते रहे, खोलते रहे, सारा जूस इसका निकल जाएगा। अगर आपको तरोताज़ा रखना है, मूड फ्रेश करना है, तो चॉकलेट पाउडर, ये तो वेकफील्ड का है, पर अच्छा रहता है, जिसमें शुगर मिला हुआ रहता है। हर्शीज वाला ठीक रहता है, पर हर्शीज का मिलता बहुत कम है, एक्सपायर रखता है सब। पर हम इसी को डाल देते हैं, थोड़ा सा चॉकलेट पाउडर करेगा, थोड़ा मूड फ्रेश करेगा। ये भी एसिड बनाता है, अगर आप एसिडिटी से परेशान हैं, पेट लहर रहा है, तो चॉकलेट पाउडर नहीं डालिए। उसके बाद हम छानते हैं, 10 मिनट बाद फिर दिखाते हैं हम आपको। अगर आप सर्दी खांसी से ज़्यादा परेशान हैं, तो बाकस का पत्ता है, तो टूटा हुआ है, तो एक बाकस का पत्ता भी खा लीजिए, आराम रहेगा। देखिए इसका रंग थोड़ा है ना पीला टाइप हो रहा है, आराम देते हैं। 10 मिनट बाद इसको छान लेंगे। अब देखिए इसको छान लेते हैं। छानने के लिए आप छन्नी का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैं तो ऐसे ही छानूंगा इसको। हो गया, आराम से पीजिए, मूड फ्रेश करिए, सर्दी खांसी से आप राहत महसूस करिए।